ओह, तो यहाँ से अपने को रोप में चढ़ के उधर जाना है नीचे वहाँ तक। We are going for a zip line room. I'm feeling undertaking form. एक्सपीरियंस हो यार, क्या फर्क तो अभी हम लोग जा रहे हैं जिप लाइन के लिए। आदिश चौधरी जी, परिमल जी, अजीत जी, हम लोग तीन लोग हैं ना, चार लोग जा रहे हैं अभी। देखते हैं, नया एक्सपीरियंस है, एडवेंचर है, थोड़ा फियर को हटाना है इसलिए। आई रोप ट्रेंड्स आर लाइक मिलिट्री ट्रेनिंग कैंप। अभी चढ़ने में ही हालत खराब हो जाएगी लग रहा है। अरे देखो, बढ़ गया ना, स्पीड बढ़ गया, वाटरफॉल का स्पीड बढ़ गया। जैसे असर हुआ क्या? अरे ऊपर से किसी ने हाँ, अच्छा बढ़ गया स्पीड। मेरे ख्याल से शाम का टाइम बढ़ता होगा और अपन ऐसे ऊपर चढ़ेंगे क्योंकि ये बहुत टायरिंग हैक्टिक वाला काम है। ओह, तो यहाँ से अपने को रोप में चढ़ के उधर जाना है नीचे वहाँ तक, और अभी और ऊपर सीढ़ी चढ़ना है। यहाँ से व्यू देखो कैसा नज़ारा है ऊपर का। टॉप पे है हाजरा फॉल्स के। What about your feelings right now? Nothing. डिसीजन भारी पड़ गया। देखते हैं, हो जाएगा। All is well, all is well. अभी बहुत काम आएगा। So these are the safety gears for rope. Parimal ji is going first. हेलमेट, बेल्ट्स, क्या क्या बोलते हैं मुझे इसको बताएंगे क्या? हाँ, हार्नेस। जो रहता है उसको कैरामेना, ओके, इसको कैरामेना बोलते हैं। सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट ये है, और इसको हार्नेस, ओके, ये ज़रूरी है, लाइफ का सवाल है। सेफ्टी इज़ मोर इम्पोर्टेंट। देखता हूँ रिकॉर्ड होता है, ठीक है, रिकॉर्ड करने मिले तो, अदरवाइज अपन दोनों। हाँ, अपन दोनों आएंगे। तो 6 लोग हो रहे हैं, अच्छा है ना, तो हम दोनों हाँ, इसके बाद वाले में कॉम्बिनेशन जाएंगे, बना के। इसके बाद वाले में जाएंगे। एक बार देख लेते हैं पियर। डरते हुए देख सकते हैं पहले, उसके बाद फिर ये कुछ सब चीज़ मजबूत रहेगा ना। बस मजबूत रखना है, ये सब चीज़ है ना। रेडी टू रोप। फर्स्ट राउंड रेडी टू रोप इन जिप लाइन। वाओ, आप कैमरा लेके चलो। हाँ हाँ और सर का 80 है तो थोड़ा ज़्यादा जाएगा, हाँ इसलिए आप जिनका वेट ज़्यादा है, हाँ, आप सुन लिए, आपको पैर फोल्ड करना है हल्का सा। पीछे तो तरफ। हमारा वो लास्ट की एंडिंग में व्हाइट कलर का पट्टी दिख रहा है, इसमें आपको पैर फोल्ड करना है। बाकी कोई शिकायत नहीं है, ओनली पैर फोल्ड। ऐसा फोल्ड करना है आपको हल्का सा, वैसे घुटने नहीं घुटेंगे हमारे। एंडिंग लास्ट ट्रेनिंग अरे शुरू से कर लेंगे भाई, पूरा पता चल रहा है। स्टार्टिंग से। ओके, महेश भाई, हर एक को पैर फोल्ड करने का आवाज मारना लास्ट एंडिंग पे। हेलो महेश भाई, बात करेंगे। अपनी बारी क्या? ओके महेश, हमारे हैं। बाय द वे, परसों अगला इसमें 110 केजी का था। हाँ 110 केजी का था, उसको नी रोप से भेजे, मैं लास्ट एंडिंग में था। ऐसे में 45 केजी का एकदम स्पीड में जाता है, और उस दिन पता नहीं उधर से हवा आने से हाँ 110 केजी का भी इधर रुक गया। अरे तो आपको रुक भी गए आपको, हाँ, तो नजदीक पास जाने पर ये हमारा रोप फेंकते हैं उधर से, आपको रोप पकड़ना है। बाय द वे नहीं पहुंचे तो, और आपको इसको हल्का सा पकड़ना, ऐसा कोई एकदम मजबूत पकड़ते हैं, मजबूत नहीं पकड़ना, हल्का सा पकड़ना, अपना बॉडी इधर उधर ना हिले ऐसे। ओके, आइए। these are the safety instructions by सर इजी मैनेजर। आपके 200 पूरा लोड
मैं हाथ बंद कर लूंगा। मैं पता नहीं कैमरा भी पकड़ पाऊंगा ठीक से कि नहीं। मैं इसको लटका के रखूंगा, बांध के रखूंगा। हाथ में रखना, इनफैक्ट गिर भी गया तो हाथ में ही रहेगा। हाँ नीचे उतर जाओ, नीचे उतर जाओ, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, लटक जाओ आप। ओके हाँ हाँ, गो। महेश भाई हेवी वेट, महेश भाई हेवी वेट, वो राउंड होगा ना? टायर आगे। ऐसा लग रहा है इंजन इंजन जो साउंड रहता है ना ट्रेन का, अरे बहुत आराम। जबरदस्त है यार। हेवी वेट, बस डरना नहीं है। टायर फोल्ड करना है बस। हाँ हाँ ओके, सो ही रीच्ड, नाउ इट्स आवर टर्न। एग्जैक्टली। वो लास्ट एंडिंग में पहुंच गए थे ये। इट्स टाइम टू परिमल जी। हाँ ओके, वाओ, हेवी वेट, नाइस। एक्सपीरियंस है उनको। दोनों रोक लगा दिए थे। हाँ भैया देखो, दो लोग लगाए हो। आ जाओ, आ जाओ। पहुंच गए। ये अच्छे से टाइट बांध लिए, सिक्योरिटी हो गया है और हेलमेट पहन रहा हूँ, ये जरूरी, मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये। अभी भैया जा रहे हैं पहले, फिर मैं जाऊँगा। तो मैं देखा 2-3 लोग का ना, बहुत बुरा हाल हो रहा है। सो एक्साइटेड। बांध में रोक में कैसे रखना रहेगा पैर? हाथ कैसे पकड़ना रहेगा? ऐसे है ना? यहाँ पकड़ना है आपको, ठीक है। एक केबल को टच नहीं करना है। हाँ। वो प्लेटफॉर्म दिख रहा है उधर, दोनों पैर फोल्ड कर देना है। फोन आ रहा है, किसका फोन आ रहा है? रुक जाओ, बैठूं? हाँ बैठो। केबल को टच नहीं करना है सर, यहाँ नहीं पकड़ना है। अच्छा हाँ, एक हाथ से पकड़ो, नीचे करो। आपका मोबाइल का हम हाँ ठीक है ना, वो मेरी जिम्मेदारी। दोनों उल्टा हो गया क्या? नहीं बराबर है, बराबर। चलो दोनों रोप क्लियर, हल्का सा पकड़ना है। हाँ, दोनों रोप क्लियर। पकड़ो ना। फिर बैठ जाइए आप। नीचे नीचे नीचे, दोनों हाथ पकड़ो, नीचे पकड़ लो। हाँ, हल्का सा पकड़ना है आपको, मजबूत नहीं पकड़ना है। हाँ। बैलेंस के लिए सर, बैलेंस, पैर फोल्ड करना है आपको। नीचे बैठो, नीचे लोड दो। नीचे। ओके हाँ, गो ओके ओके गो। मजा आ गया सर, मजा आ गया। That was the reason I've emphasized. Yes. इधर से भेज दो ना, आप देंगे। मस्त था एकदम, मजा आ गया। बड़ा एक्सपीरियंस। आवाज नहीं आ रही थी। वी हैव, अपने फियर को भगाने के लिए सबसे अच्छा यही है, क्योंकि सेफ्टी रहती है और गिरने का डर नहीं है। बस ये है कि आपको अपना विल पावर जो है उसको मजबूत रखना है, दैट्स इट। यहाँ पे थोड़ा वो वाला है, अरे ये तो चलने वाला, जैसे उसमें चलते हैं ना मिलिट्री वाले। मिलिट्री टाइप। हाँ, दो लोगों को ना जाने दो। यहाँ से जाएंगे। हाँ, this kind of opportunity I was searching so many times, I got it। और देखो नीचे पानी है और अपन इसमें जा रहे हैं और ये लटका हुआ है। थोड़ी सी अब मशक्कत करनी पड़ रही है। रोडीज कुछ नहीं है अपन रोडीज से अच्छा किए हैं, खतरों के खिलाड़ी के राइडर। ऐसे जाना है, देखो इधर फॉल है, इधर नदी है, नीचे भी पानी। हाँ हाँ, वो चल चल के हो जाता है ना। हाँ सही है, गुड वन। इधर इजी है थोड़ा, इधर
एकदम मिलिट्री ट्रेनिंग हो गया। यहाँ पे थोड़ा डिस्टेंस ज़्यादा है हाथ पकड़ने के लिए। हाँ स्टॉप वॉच, अच्छा हाँ फाइनली रिच्ड, पहुँच गए। तो फाइनली केके राइडर राइड करते हुए। अच्छा सो एज केके इज व्लॉगिंग, आई एम हेल्पिंग हिम। ये जो थोड़े से डरे घबराए से चेहरे देख रहे हैं आप अभी, Not me. मैं नहीं घबरा आया हूँ, Not me. थोड़ा सा डर था। ये जो डरा हुआ प्राणी अभी देख रहे हैं दूर से ना, डरा हुआ था, अब डर ये वायरलेस से भाग बात गया। करना चाह रहा था कि भाई आऊँगा नहीं, नीचे नहीं आऊँगा, वापस पहुँचूंगा कि नहीं पहुँचूंगा। तो फाइनली था वो कोई और था। ये इंसान पहुँच गया यहाँ पे। तो नॉट एन इशू, हमने बहुत बढ़िया एंजॉय किया। हम सारे बंदे, हम सारे जो राइडर्स हैं, हमने न केवल राइड की केके राइडर के साथ में, और होपफुली विल सी हिज ब्लॉग Yes, very soon. very soon. I will So upload. he'll upload the entire story. Try to do best editing. Definitely, On my as side. he said, he'll be editing, and post that editing, we're gonna experience that phenomenal videos. Ride safe, always wear helmet, and live what you learned, my lovely friends. I'll Bye. add one thing on that. Whatever amount of bike you're riding, whatever the cost of that vehicle, try and spend at least 10% of the cost of the vehicle for your gears. Okay, That will okay. definitely save you. Yeah. Bye. Good. आज संडे है इसलिए बहुत ज़्यादा भीड़ हो गई, और जो पानी का तेज धारा है वो बढ़ गया है। देखो भीड़ भी बढ़ गई है संडे इस वजह से। अच्छा लगा हाजरा फॉल आके, मुझे कुछ ऐसा वो नहीं हो रहा फील रिग्रेट वाली, मज़ा आ गया। वो